गाइस, कैसे हो आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ ठीक हो गए। तो गाइस आज तुम्हारा भाई तुम लोग चीज़ दिखाने वाला। भाई ये देख सकते हो पीछे, ये है तुम्हारे भाई की 4 टायर बाइक। यार ये ना तुम्हारे भाई ने लगाई हुई है बिकने के लिए, तो जिसने लेनी हो ना कमेंट में बता देना। ये देखो, ठीक है, ये है गाइस बाइक। मैं बता देता हूँ, ये इसका सलफ है जिससे स्टार्ट होती है, ठीक है गाइस। ये चाबी लगती है इसमें, ठीक है। अभी हम बेच रहे हैं और ये यहाँ पेट्रोल डलता है, यहाँ से चलती है, देख सकते हैं। ये होती है रेस, ठीक है। ये होती है इसकी ब्रेक, ये लेफ़्ट वाली ब्रेक है, इससे डिपर चलते हैं। ये लाइट्स हैं, ठीक है गाइस। और इस वाले ब्रेक को आपने कभी नहीं दबाना, ठीक है भाई। इस ब्रेक को कभी नहीं दबाना। और बाकी जिसने लेनी हो ना, ये इसका इंजन है, एक बार आपको दिखा दूँ। हाँ, बाकी जिसने लेनी हो ना भाई कमेंट पे बताना, और लाइक एंड सब्सक्राइब, शेयर कमेंट सब कुछ कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय, लाइक एंड सब्सक्राइब। और हाँ भाई, ज्योमेट्री डैश लाइट की बहुत कोशिश करूँगा कि वीडियो आ जाए। अगर ना आई तो जल्दी आ जाएगी। बाकी अल्लाह हाफिज़, बाय बाय, लाइक एंड सब्सक्राइब, शेयर कमेंट सब कुछ कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय, दोबारा गए।